तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि इंस्टाग्राम के अंदर यहाँ पे जो रील है वो काफ़ी फेमस हो रही है। यानी कि यहाँ पे लोग इंस्टाग्राम पे आ रहे हैं और अपनी रील जो है वो बना रहे हैं, वीडियो बना के यहाँ पे रील के ऑप्शन के अंदर यहाँ पे पोस्ट कर रहे हैं और काफ़ी फेमस हो रहे हैं और आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग पे चल रहा है इंस्टाग्राम के रील। तो दोस्तों अगर आप भी यहाँ पे अपना इंस्टाग्राम के अंदर यहाँ पे अच्छा सा यहाँ पे रील बनाना चाहते हैं तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ टॉप 35 साउंड इफेक्ट जो कि सैड होगा, फिर यहाँ पे कुछ यहाँ पे फनी साउंड हो गए और यहाँ पे जो सस्पेंस जैसे यहाँ पे साउंड इफेक्ट होते हैं वो सब इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। और अगर आप इसको डाउनलोड करके आप अपनी वीडियो में यूज़ करते हैं तो आप बहुत ही अच्छे यहाँ पे वीडियोस बना सकते हैं। यानी कि अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो आप फनी साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं या कोई सैड साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं या जो भी अपने हिसाब से जो भी आपका कंटेंट है, जो भी आप वीडियो बना रहे हैं अपने हिसाब से वो साउंड ऐड कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको सब यहाँ पे जो टॉप 35 जो साउंड इफेक्ट है वो मिलने वाले हैं, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। हेलो गाइस, मेरा नाम सलील और टेक्निकल सलील यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको जो टॉप 35 साउंड इफेक्ट के बारे में बताने वाला हूँ वो यहाँ पे सबसे मैं पहले प्ले करूंगा, वो आपको सुनाऊंगा, फिर इसके बाद इसको कैसे डाउनलोड करना वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले आप सुन लीजिए ये टॉप 35 साउंड इफेक्ट। Motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Run. Oh no! Gapada pada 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 gapada sa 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 gapada. जैसे यहाँ पे मैंने आपको प्ले करके दिखाया टॉप 35 साउंड इफेक्ट जो कि यहाँ पे आप अपने इंस्टाग्राम के रील वीडियोस के अंदर ऐड करके बहुत ही अच्छी वीडियो यहाँ पे बना सकते हैं और बहुत ही अच्छा आप लाइक पा सकते हैं। तो यहाँ पे अब बात करते हैं इसको डाउनलोड कैसे करना है। तो सिंपल से आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक पे आप क्लिक करके तो आपको एक ही क्लिक के अंदर टॉप 35 साउंड आप डाउनलोड कर पाएंगे। और इसको आप कैसे यहाँ पे एडिट करेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ कि सिंपल से आप जो भी एडिट एप्लीकेशन है उसके अंदर जाइए और वहाँ पे जो भी आपको टॉप 35 के अंदर जो भी यहाँ पे साउंड आपको यहाँ पे पसंद है आए आप अपनी वीडियो में ऐड करना चाहते हैं उसको आप दोनों साइड से कट कर लीजिए और वो पार्ट आप ऐड कर लीजिए। इस तरह से आप एडिट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे कमेंट करके मुझे बताते हैं कि अगर आपको इसके ऊपर वीडियो चाहिए एडिट कैसे कर सकते हैं अपने इंस्टाग्राम रील के वीडियोस को, तो उसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। तो अगर आप कमेंट करते हैं तो, और आप कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा और ये टॉप 35 साउंड है वो कैसा है, उनमें से आपको कौन सा पसंद आए वो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको वीडियो चलती तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और मैं आपको मिलता हूँ एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक लिए बाय बाय।